हम जानेंगे कि एक वेंटिलेटर सेट करने के लिए हमें क्या क्या टर्मिनोलॉजीज का नॉलेज होना चाहिए और कैसे हम लोग उसको सेटिंग कर सकते हैं, और वॉल्यूम कंट्रोल और प्रेशर कंट्रोल को हम लोग आज विस्तार से जानेंगे। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। ये एक झलक वेंटिलेटर की स्क्रीन की कि एक वेंटिलेटर स्क्रीन कैसी दिखती है। चलिए शुरू करते हैं। वेंटिलेटर उपयोग करने के लिए हमें कुछ मूल शब्दों का जानना बहुत जरूरी है। चलिए देखते हैं ये शब्द। टाइडल वॉल्यूम सामान्य सांस लेने के वक्त जितनी हवा की मात्रा अंदर या बाहर जाती है उसको टाइडल वॉल्यूम कहा जाता है। अब देखते हैं रेस्पिरेटरी रेट। सांस लेने की प्रक्रिया में एक व्यक्ति 1 मिनट में कितनी सांसें ले रहा है उसको रेस्पिरेटरी रेट कहा जाता है या फिर श्वसन दर। हम लोग इसको वेंटिलेटर में सेट करते हैं कि 1 मिनट में वो कितनी सांसें लेगा। एक नॉर्मल व्यक्ति और जो जिसकी परिस्थिति सामान्य है और उसको कोई इमोशनल या भावनात्मक चेतना नहीं है, वो कितनी सांसें लेगा 1 मिनट में। पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर सांस लेने के दौरान फेफड़ों में लागू होने वाला उच्चतम दबाव, मतलब जो आखिरी प्रेशर रहेगा जहां पर प्रेशर कट ऑफ हो जाएगा, मतलब हवा जाना बंद हो जाएगा, उस प्रेशर को पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर कहा जाता है। FiO2 मतलब फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। ये इसका मतलब ये होता है कि जो हवा की मात्रा हम दे रहे हैं पेशेंट को उसमें कितना प्रतिशत ऑक्सीजन की मात्रा है, उसको FiO2 बोला जाता है, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। P पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर वायुमंडलीय दबाव, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर जो दबाव रहेगा जो सांस लेने के बाद अपने फेफड़ों में रहेगा, वो दबाव को हम लोग पीप बोलते हैं, पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। मिनट वॉल्यूम श्वसन के द्वारा 1 मिनट में कितनी हवा पेशेंट के शरीर में गई है, तो एक सांस में जितनी हवा जाएगी और कितने बार वही उसी प्रकार से कितनी सांसें लिया, तो टोटल वॉल्यूम कैलकुलेट होगा। तो मिनट वॉल्यूम का फॉर्मूला है टाइडल वॉल्यूम इनटू रेस्पिरेटरी रेट। वेंटिलेटर सेट करने के लिए हमें कुछ निम्नलिखित चीजों की जानकारियों की आवश्यकता पड़ेगी। वेंटिलेशन टाइप, किस तरह का हम लोग वेंटिलेशन देना चाहते हैं, इन्वेसिव वेंटिलेशन देना चाहते हैं कि नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन देना चाहते हैं, एंडोट्राकियल ट्यूब है कि नहीं, ट्रैकोस्टोमी है कि नहीं, या फिर मास्क है कि नहीं, तो मास्क वेंटिलेटेड देना है, नॉन वेंटिलेटेड देना है, तो ये सब चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद हमें देखना पड़ेगा कि ब्रेथ टाइप कैसा है, मतलब वेंटिलेटर किस तरह से सांसें देगा। तो ये हम वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन हो सकता है या प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन हो सकता है। तो वॉल्यूम कंट्रोल में वॉल्यूम जो होगा वो कंट्रोल पैरामीटर होगा, प्रेशर कंट्रोल में प्रेशर कंट्रोल पैरामीटर होगा। मोड्स में असिस्ट कंट्रोल और SIMV होता है। असिस्ट कंट्रोल में पूरा वेंटिलेटर का कंट्रोल रहता है पेशेंट का ब्रेथ टाइप पे, और SIMV में पेशेंट का कोई 1 या 2 ब्रेथ पेशेंट ले पाता है, तो उसी ब्रेथ का अनुकरण करते हुए उसी ब्रेथ को रिलेट करता है, तो वेंटिलेटर और पेशेंट दोनों सिंक्रोनाइज हो जाते हैं, एक जैसे हो जाता है, और उस हिसाब से ही वेंटिलेटर बाकी के सांसें पेशेंट को देता है। अब वीनिंग के लिए जब पेशेंट काफी ठीक हो गए और हम चाहते हैं कि अब वो पेशेंट खुद से सांसें ले, तो हम सिर्फ सपोर्ट देते हैं पेशेंट को कि वो खुद से सांसें ले, तब हम लोग CPAP या BiPAP का इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग चाहते हैं कि पेशेंट खुद से सांस ले, और अगर वो सांस लेने में कभी असक्षम रह पाए, तब हम वेंटिलेटर उसको पीछे से सपोर्ट दे। अलग अलग वेंटिलेटर में बटन्स कुछ अलग रह सकते हैं, पर उनको अगर हम लोग एक बार समझ गए कि क्या देना है तो हमें परेशानी नहीं आएगी। अब देखते हैं ब्रेथ टाइप्स। ब्रेथ टाइप में है वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन और प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में हमारे पास वॉल्यूम का नियंत्रण रहता है, तो कि कितना टाइडल वॉल्यूम हम लोग दे रहे हैं पेशेंट को, ये हम लोग नियंत्रित कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन से पैरामीटर्स हमको सेट करने पड़ेंगे। पहला है टाइडल वॉल्यूम, दूसरा है रेस्पिरेटरी रेट, उसके बाद है I/E रेशियो, इंस्पिरेटरी टाइम टू एक्सपिरेटरी टाइम, सांस लेने के लिए कितना टाइम लगता है और सांस छोड़ने के लिए कितना वक्त लगता है, तो ये I/E रेशियो पे डिपेंड करता है। अलग अलग वेंटिलेटर्स में और भी अलग अलग सेटिंग्स है, जैसे कि अगर दूसरी कंपनी का हुआ या फिर कोई दूसरा मॉडल है तो उसके हिसाब से अलग अलग कुछ और एडिशनल सेटिंग्स वगैरह रहते हैं। अब हम देखेंगे प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन। प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में जो लास्ट लिमिट होता है प्रेशर का, वो रीच होने से पहले कितना एयर जो है टाइडल वॉल्यूम डिलीवर हुआ है, वही वो टाइडल वॉल्यूम हो जाता है एक ब्रेथ का।
प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में जो पैरामीटर्स हमको देखने हैं वो है पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर, इंस्पिरेटरी टाइम, रेस्पिरेटरी रेट, पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, पीक प्रेशर, राइज टाइम और राइज रेट, मतलब कितनी जल्दी वेंटिलेटर जो लक्षित दबाव तक पहुंच जाएगा, जितना सेट किया हुआ है मैक्सिमम प्रेशर वहां तक कितने जल्दी पहुंच जाएगा, वो राइज टाइम रहेगा। इसके साथ जैसा पहले बताया था मैंने, अलग अलग कंपनी और अलग अलग मॉडल के हिसाब से और भी कुछ सेटिंग्स जो रहता है वो रहता है, और अलग अलग वेंटिलेटर कुछ कुछ कंपनी कुछ नया कुछ ले आया कि हमारे पास ये वाली सेटिंग है वाली सेटिंग है, तो इस प्रकार से कॉम्बिनेशन सेटिंग अलग अलग कंपनियां लाती है। ये तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन और प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में क्या अंतर है। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में टीवी हमारे नियंत्रण में रहता है कि कितना टाइडल वॉल्यूम हम देना चाहते हैं। प्रेशर कंट्रोल में जो हमने पीक प्रेशर की सीमा रखी हुई है वहां तक पहुंचने के लिए कितना एयर डिलीवर हुआ है लंग्स में, वो हमारा टाइडल वॉल्यूम हो जाता है। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में मिनट वॉल्यूम स्थिर रहता है, जबकि प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में मिनट वॉल्यूम स्थिर नहीं रहता है। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में जो मीन प्रेशर रहता है वो कम होता है, जब प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में ये थोड़ा सा बढ़ा हुआ रहता है। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में जो लंग कॉम्प्लायंस है वो कम हो सकता है, लेकिन प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में जो एल्वेओलाई रिक्रूटमेंट का जो समय है वो काफी बढ़ा हुआ रहता है। वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में वॉल्यूम ट्रॉमा होने के चांसेस कम है, जबकि प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में वॉल्यूम ट्रॉमा होने के चांसेस ज्यादा है। वेंटिलेटर की इन जानकारियों का ज्ञान होने के बाद हम लोग वेंटिलेटर की सेटिंग्स कर सकते हैं।